कोरोना कोरोना कोरोना, तो ये शब्द आजकल हर दूसरे व्यक्ति के मुंह से आप सुन रहे हैं और डर का दूसरा नाम कोरोना बन चुका है। लेकिन इससे भी अधिक डर की वजह है कि हमें ये नहीं पता होना कि आखिर कोरोना के लक्षण क्या है। अगर हमें मामूली सा बुखार जुकाम हो जाए, सर दर्द हो जाए, तो हम डाउटफुल हो जाते हैं, घबरा जाते हैं कि हमें कोरोना तो नहीं हो गया। तो इन्हीं सब डाउट को आपको आज हम क्लियर करेंगे आज की वीडियो में। टॉपिक ही आज का है, हमें कैसे पता चलेगा कि बुखार खांसी या जो अन्य लक्षण हैं वो कोरोना के हैं या नहीं। तो जानते हैं, सबसे पहले वे व्यक्ति जिन्हें बुखार या खांसी हो वे सबसे पहले अपने को अलग कर ले, आइसोलेट कर ले। कितने दिनों के लिए? 7 डेज के लिए, 7 दिनों के लिए वे अपने आप को अलग कर ले, आइसोलेट, सेल्फ आइसोलेशन में रख ले। अब अगर वह व्यक्ति अकेला रहता है तो ठीक है, लेकिन उस व्यक्ति के साथ भी अगर और अन्य लोग भी रहते हैं तो जो उस व्यक्ति के साथ अन्य लोग रह रहे हैं वो अपने आप को कितने दिन के लिए आइसोलेट कर ले? 14 दिन के लिए। ये अभी 7 दिन और 14 दिन का भी मैं लास्ट में बताऊंगी कि इसका क्या जो है मतलब है। अभी आप इतना समझें कि वह व्यक्ति जिसको बुखार, सूखी खांसी के लक्षण हैं वे अपने आप को 7 दिन के लिए अपने आप को आइसोलेट रख लें, और वे जो उनके साथ रह रहे हैं वे अपने आप को 14 दिन के लिए अपने अलग रख लें। अब लक्षण मेन बात करें कि कोरोना वायरस का अगर हमें हुआ है या नहीं, इसके लक्षण क्या है। तो इसके जो 2 मेन लक्षण हैं वो है आपके बुखार और सूखी खांसी, मतलब फीवर और ड्राई कफ। लिख रही हूं, फीवर और ड्राई कफ। तो ये जो है मेन 2 लक्षण हैं आपके कोरोना वायरस के। अब इसमें भी अब हम देखें कि अगर बुखार हो गया है तो हमें कैसे पता लगेगा कि जो हमें बुखार हुआ है वो कोरोना वायरस वाला बुखार है या आम बुखार है। तो वैसे जो अगर हम देखें, टेम्परेचर देखें, जिस व्यक्ति को अगर कोरोना वायरस वाला जो बुखार आया है तो टेक्निकली उसका अगर हम टेम्परेचर देखेंगे तो उसका जो टेम्परेचर होगा वो कितना होगा? 37.8 डिग्री सेल्सियस, या फ़ारेनहाइट में देखें तो कितना होगा? 100 डिग्री फ़ारेनहाइट से ऊपर। तो इतना टेम्परेचर हो या इससे अधिक ज़्यादा टेम्परेचर हो तो इतना जो नॉर्मली टेम्परेचर जो व्यक्ति का होता है जो कोरोना वायरस से ग्रसित हो, ये आप उसकी छाती या जो आप पीठ से हाथ लगाकर भी पता कर सकते हैं कि उसका टेम्परेचर जो है वो कितना है। हाथ से भी हमें तो पता लग जाता है कि जो आपका बॉडी का टेम्परेचर ज़्यादा है या कम है, वरना थर्मोमीटर आजकल सबके अवेलेबल है तो वहाँ से आप देख सकते हैं फीवर कितना है। दूसरी चीज, अभी आप सिर्फ पता ये सुने ध्यान से, जरूरी नहीं है कि इतना फीवर भी हो तो आप कोरोना वायरस का ही शिकार हैं। पूरी वीडियो देखें, उसके बाद घबराए बिल्कुल नहीं। दूसरी चीज है सूखी खांसी, ड्राई कफ। तो लगातार किसी व्यक्ति को सूखी खांसी आ रही है। सूखी खांसी का मतलब उसकी जगह आप टिश्यू लेते हैं, टिश्यू में कोई बलगम ना आ रहा हो, कोई चिपचिपा पदार्थ ना आ रहा हो, बिल्कुल सूखी खांसी हो, तो ये आपका दूसरा लक्षण है कोरोना वायरस का। अब कई व्यक्ति बोलते हैं हमें हेडेक हो गया, सर दर्द हो गया, हमारा जो नाक बह रहा है लगातार, उसके अलावा जो अन्य लक्षण भी बताते हैं, सर दर्द जो हो गया, सर दर्द हो गया, हमारी आंखों से पानी बह रहा है, नाक से पानी बह रहा है, या फिर और कुछ। तो ये आपकी और कोई बीमारी हो, अन्य जो बीमारी के लक्षण हो सकते हैं, पर जरूरी नहीं है ये आपके कोरोना वायरस के लक्षण हो। मेनली कोरोना वायरस के आपके लक्षण है बुखार और सूखी खांसी। अब देखिए, अगर किसी व्यक्ति को बुखार और सूखी खांसी दोनों हैं या इनमें से एक है तो आपको जो है बिल्कुल 7 दिन के लिए अपने को सेल्फ आइसोलेशन में रख लेना चाहिए, अपने आप को आइसोलेट कर लेना चाहिए। और अगर उसे लगे, उसे देखता है कि जो उसका बुखार और जो सूखी खांसी है वो नॉर्मल नहीं है, वो ठीक नहीं हो रही है 7 दिनों के अंदर ही या उससे पहले ही ठीक नहीं हो रही है, लगातार जो लक्षण हैं वो बढ़ते जा रहे हैं, तो उसे तुरंत उसी टाइम जो है अपने जो निकट जो है स्वास्थ्य कर्मी है उनसे संपर्क करना चाहिए। और एक और चीज़,
7 दिनों के आइसोलेशन के दौरान उन्हें कहीं बाहर नहीं निकलना। आइसोलेशन मतलब आइसोलेशन, बाहर से खाने पीने की चीज़ मंगवानी है, बाहर नहीं जाना, उनके घर पर ही आनी चाहिए। मेडिसिन मंगवानी है तो घर पर ही आनी चाहिए, बिल्कुल अलग उन्हें रहना है। और इन 7 दिनों के दौरान अगर उसके बुखार और सूखी खांसी जो है ठीक नहीं होती है तो उसे पक्का जो है अपना चेकअप कराना चाहिए कि उसे कोरोना वायरस के जो लक्षण है, जो कोरोना वायरस है वो तो नहीं हो गया। क्लियर? तो ये है बुखार और सूखी खांसी जो मेन जो लक्षण है आपके कोरोना वायरस के, जो कि हमें 7 दिनों के आइसोलेशन में हमें अपना जांच लेना है। अब 14 दिन का जो मैंने साथ में क्यों लिखा है, 14 दिन को किसे रहना है आइसोलेशन में, जो उस व्यक्ति के साथ रह रहे हैं। मान लीजिए 7 दिनों के अंदर उसे पता लग गया कि उसे कोरोना वायरस है ना, लेकिन 7 दिन इसके भी बीत गए, अब उसके कोरोना वायरस हो गया। तो कोरोना वायरस हो गया, उसके बाद हो सकता है जो लोग उसके साथ रह रहे हो उन्हें भी कोरोना वायरस हो गया। तो 7 दिन तो इनके भी गुजर गए उस व्यक्ति के साथ। अब जो अगले 7 दिन है वो अगले 7 दिन ये जो व्यक्ति है ये आइसोलेशन में गुजारेंगे, ये जांचने के लिए कि उन्हें तो कोरोना वायरस नहीं हो गया। जो उन्हें बुखार अगर हुआ है, सूखी खांसी अगर हुई है, वो अगर ठीक नहीं हो रही है तो वो भी, उनका भी अब चेकअप ज़रूर होगा कि वे कोरोना वायरस से ग्रसित है या नहीं। तो इसलिए उन्हें 14 दिन के आइसोलेशन में रखा जाता है। अगर 7 दिन के अंदर वह जो व्यक्ति है ठीक हो जाता है, कोरोना वायरस वो नेगेटिव मिलता है कि उसे कोरोना वायरस नहीं है, तो ठीक है, ये भी जो लोग हैं संक्रमित नहीं होंगे और उन्हें आगे कंटिन्यू करने की ज़रूरत नहीं होगी। क्लियर? तो ये है पूरी जानकारी कि हमें कैसे पता चलेगा कि बुखार जो खांसी हमें हो रहा है वो कोरोना है या नहीं। ये चीज़ मैं बार बार बोल रही हूँ, बुखार और सूखी खांसी 7 दिन अगर ऐसा ये दोनों आपको लक्षण हो तो 7 दिन बिल्कुल अलग कर लीजिए। जैसे आप हालात देख रहे हैं तो उन हालात आप देख रहे हैं लगातार बढ़ रहा है कोरोना वायरस के केसेस, तो उसी टाइम अपने आप को 7 दिन के लिए आइसोलेट कर ले, और ठीक ना हो तो अपने जो जांच जरूर कराएं कोरोना वायरस की। याद रखिए सावधानी ही बचाव है। कोरोना वायरस से आप जितनी सावधानी बरतेंगे इस मतलब तभी आप बचाव कर पाएंगे इस कोरोना वायरस से। तो घबराए बिल्कुल नहीं। लक्षण क्या है बता दिया, और कोई जानकारी हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर पूछ लें। पूरी कोशिश करूँगी आपके एक एक डाउट का मैं आंसर दूँ। चलिए, थैंक यू सो मच। अपना ध्यान रखिए। हैव अ नाइस डे।